तो ये आउ जड़े आमर मिस्टर मिस्टर एक्स तो ये दिल्लू अच्छी ये कुबेर अच्छी ये अंत अच्छी तो एम भी समस्ते आम सहित मूवी देखा टू अनदर न्यू वीडियो। तो आज मुझे बर्तमान संबित घर साइड रे ही अच्छी यहीटा ता घर तो ताकू पिक कराया बर्तमान आम जीवु आज एक्चुअली संडे एंड आमर KGF चैप्टर 2 अच्छी 7 AM शोटा तो सहीटा आम बर्तमान जीवु देखा समस्त तो कहते बहुत बोबाल लगी फिल्मटा। तो बाटरे आम जाऊलु मूवी को हॉल को तो बाटरे यही भाया किसी सीन देखा मिलला पूरा माइंड फ्रेश होगा पूरा माने तो बहुत सारा सुपर बाइक्स मुझे ऑलरेडी गोटे शॉर्ट वीडियो बनई देती तो सहीटा श्योर अपलोड हम से ऑलरेडी बहुत सारा बाइक्स पड़ेला देन एतिकी अच्छी बर्तमान तो गोल्ड विंग भी गोटे अच्छी पूरा मस्त देखा पूरा GS 1250 BMW ओ भाई ओ माय गॉड गोल्ड विंग तो भाई कार पूरा प्रीमियम कार आ तो भाई मैंने सब राइड रे पड़ेले तो बर्तमान आम भी जीवा ये संबित अच्छी तो मुझे जाऊली जस्ट देखली साइड रे रोड रे तो समस्ते लाइन अप करके ठिया होते तो भलसे तो क्लीयरली समस्त वीडियो नहीं पारे बट शॉर्ट्स वीडियोटा बहुत ही बढ़िया होती तो बर्तमान आम आम मूवी को जीवा तो ये मु बाइक जस्ट सांगे सांगे पार्क करके सांगे सांगे मजा आसीगला सकाल सकाल मुझे एक्चुअली फर्स्ट टाइम पे एमती देखली ना प्राय तो केत सका बाहर सो लेट्स सी आगो को ब्लॉग रे कौन हो तो भाई मैंने आम ऑलरेडी आसिक हॉल पहुँच सारूँ ये टिकुर गाड़ी भी थुआई से ऑलरेडी भितर पड़े तो मो सागे संबित अच्छी बर्तमान तो यहीटा से हॉल
तो केसरी थिएटर में आमर अच्छी शो 7 AM ऑलरेडी टाइम हो गलानी आम टे लेट हो जेहेतु आमको सब सुपर बाइकर्स मिलगले रास्तार सो देखा जा स्टार्ट करिया मूवी केमती तो ये रॉकी भाई आम ऑलरेडी मैंने 7 जन ऑलरेडी आसीचु तो मूवी देखापी तो फास्ट सम्बित थी मो सागर आगुरी समस्ते पलि आसले भितर पलि आसते खाया पीवा पुणी फिल्म चलो ये पेटिस किणा हो सैंडविच किणा हो भोक जोर लगे चिकेन दुबई सैंडविच आपण मैंने भी खाई पारे ये आसिकी मूवीटा तो जहाँ है भाई कहले छाड़ कौन कह अलग प्रकार मानने कहीदे मत लोग बाड़े कहीं कहूँ बोली देखो लोक भी इंटरवल बाहरी ना देख देखिले जना पड़ो इंटरवल लोक भी बाहरी ना मझे गोटे अधीर जो मारलानी गुली मारलानी रॉकी को तो रॉकी उठी कहता केगा नहीं साला आहरी माने से फिल्म प्रमोद पुष्पार आउे देखिए आउ जड़े आमर मिस्टर एक्स तो ये दिल्लू अच्छी ये कुबेर अच्छी ये अंत अच्छी तो एम भी समस्ते आम सहित मूवी देखा चलो चलो यहीटा तो आमर प्लेट नहीं जा फोटो नहीं सब ब्लॉग चलो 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 बेस्ट ग्रीन टा नालीटा चिकेन खाई दियो सब खाई दो जिनकी तबीयत अच्छी है वो हाथ ऊपर उठाए। अबे वो खेल रहा है, छोटे बच्चे खेलते हैं ना, पेट्रोल का खेल। ऑल अगेंस्ट याद पत्थर फेंक के उसकी चारों तरफ बॉक्स बना लेता है। आज की इस नो कॉन्फिडेंस मोशन की वोटिंग का फैसला भारी बहुमत से रूलिंग पार्टी के फेवर में आया है, इसलिए ये सरकार राज करेगी। Yes, ma'am. That is Rocky's KG. History was wrong. Powerful people. Powerful. चैप्टर 3 कौन कौन अच्छा होगी ना फिर बुक करियो चैप्टर 3 लाइक एबे भी जदी बुकिंग ओपन कर दे हाउसफुल हो जाओ एइना तो गोटे वर्ष पे भी गलो हो जो चालची ना पॉज कर दी चालची ना ना केमती लगे मूवीटा
भाई मैंने आमर एबे मूवी पूरा सरीला समस्ते आसिकी ये गाड़ी पाखे समस्ते जीवाई भी रेडी पूरा तो केमती कौन लगे किसी कौन ये मूवीटा दस पूरा बहुत ही बढ़िया माने मत तो चैप्टर 1 टू तो मत भल लगे बेटर लगे तो मत कौटा भल लगे चैप्टर 1 भल लगे ना चैप्टर 2 भल लगे चैप्टर 2 मत भी चैप्टर 2 भल लगे कहीं चैप्टर 1 रे माने चैप्टर 2 देखि त 1 को देखलु कहीं से मत कलर ग्रेडिंग टिके बेसी ब्लैक एंड व्हाइट टाइप लगी एथे बहुत भल लगे मैंने कलर भी बहुत भल था आउ डायलॉग्स भी डायलॉग पंच लाइन पूरा बहुत ही मस्त था टाइमिंग पूरा म्यूजिक सब बहुत ही बढ़िया था बहुत भल लागला बहुत आसे देखंतु भल होइछि रॉकी भाई देखो सलाम रॉकी भाई तो एडी हमरो वो बस पड़ी हाँ से जो रोमांटिक गीतटा चलला से कौन करथिला काला कौन करथिला मेसेज कर दी का काला तू जो रोमांटिक गीतटा चलला तोर कंट्रोल रहिला ना तू मेसेज कर दिलु संगे संगे देखो क्या कर पचारे पड़ो समस्त को 9टा बेलू को क्या मेसेज कर बुबू को मेसेज करथि ना ना बुबू नुह तोर आउ जड़े आउ जने बुबू तो यही भाया कथा टे रोमांस भी थिला तो मूवी रे तो से कलर कंट्रोल रही गला से सांगे सांगे पिंग करदेला मेसेजटा हाँ हौ ठीक अच्छे किसी असुविधा नहीं तो आउ थे नहीं आसू देखिए एबे कोथला बा चैप्टर 3 जदी हारिबो सेडी बुकिंग कर देबी टिकट हां माने आउ थे नहीं आसले आउ मेसेज करे पड़िबनी डायरेक्ट पाखरे बसथिबो सरला तो यही थिला बस आज ब्लॉग तो सकाळू बहुत ही बढ़िया आरंभ होला सुपर बाइक्स माने बहुत सारा सुपर बाइक्स भी देखा मिला देन बहुत ही बढ़िया केजीएफ मूवी रहा तो एबे समस्ते आम जावाई बाहर लुणी तो ब्लॉगटा जब आप भल लगी देन प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करदे एंड निश्चय आज मूवीटा देखिए आपड़ जानी मैंने ऑलरेडी टिकट काटी सारी सो एंजॉय दिस मूवी टाटा बाय बाय स्टे ट्यून्ड फॉर द नेक्स्ट